नमस्कार न्यूज़ टुडे इंडिया में आप लोगों का स्वागत है मैं राज साहनी इस वक्त बड़ी खबर लेकर आए हैं बिल्कुल सही आप सभी को बताने की कोशिश करेंगे एक मरीजों से लदी हुई बस लगभग 20 से 25 मरीजों को लेकर डालकोला से सिलीगुड़ी की ओर जा रही यात्रीवाही बस जो है अचानक से सड़क के किनारे खड़ी एक वैगनर गाड़ी को पीछे से टक्कर मारती है तथा नियंत्रण खोकर गड्ढे में गिर जाती है जो जानकारी आ रही है स्थानीय सूत्र के अनुसार इस घटना में चार से पांच व्यक्ति बुरी तरह से घायल हुए हैं घायलों को इस्लामपुर महाकुमा अस्पताल भेजा गया है घटना जो है वह उत्तर दिनाजपुर जिले के पारा इलाके में है पारा इलाके के पास के ही इलाका लारुखवा के राष्ट्रीय राजमार्ग एन एस थर्टी वन के ऊपर आज शाम के करीब साढ़े चार बजे एक बस ग्रेटर सिलीगुड़ी ग्रेटर लाइन्स की यह बस है जो कि मरीजों को लेकर डालकोला से चिकित्सा के लिए सिलीगुड़ी की ओर लेकर जा रही थी उसी उसी वक्त अचानक से जो है लारुकवा इलाके में एक वैगनर गाड़ी जो कि सड़क के किनारे खड़ी रहती है उसको पीछे से आकर टक्कर मारती है तथा टक्कर मारने के बाद बस जो है नियंत्रण खोकर गड्ढे में गिर जाती है स्थानीय सूत्र के अनुसार जो जानकारी आ रही है कि इस बस में कुल 20 से 25 मरीज मौजूद थे जिसको लेकर जो है डालकोला से सिलीगुड़ी की ओर यह बस जा रही थी तथा जो जानकारी आ रही है स्थानीय सूत्रों के अनुसार वैगनर जो गाड़ी थी उसमें भी चार से पाँच व्यक्ति मौजूद थे तथा जो जानकारी आ रही है वैगनर के तीन व्यक्ति तथा एक बस की मरीज को जो है चोट आई है तथा इन लोगों को इस्लामपुर महकुमा अस्पताल भेजा गया है प्राथमिक चिकित्सा वहां पर चल रही है तथा जो जानकारी आ रही है कि फिलहाल उस बस को जो है बाहर निकाला जा रहा है तथा देख पा रहे हैं कुछ विजुअल्स इस वक्त जो मरीजों की स्थिति क्या थी जो जानकारी आ रही है यह मरीज जो है वह आग के इलाज के लिए जो है सिलीगुड़ी ले जाया जा रहा था उसी वक्त यह घटना घटी है क्या कहना है स्थानियों का चलिए आप लोगों के सामने নিজ টুডেণ্ট একছ কি নাম আপোনাৰ কি হৈছিলে এইখনে এক